यह है अब तक की सबसे खतरनाक वॉर थीम मूवी, जिसे गन फाइट फिल्मों का सीलिंग कहा जाता है। इसमें कोई सुपर हीरो नहीं, बस गोलियां, खून और मौत है। फिल्म की शूटिंग अफगानिस्तान के रेगिस्तानी जेल में हुई है, जहां कैद हैं अल कायदा और तालिबान के खूंखार आतंकी। अमेरिकी खुफिया एजेंसी को पता चला है कि तालिबान अमेरिकी बेस पर हमला करने वाला है, पर कब और कहां, यह सिर्फ कैद हुआ एक हाई प्रोफाइल आतंकी जानता है। जब एक स्पेशल फोर्स टीम अफसर को लेकर जेल पहुंचती है, तो पता चलता है कि आतंकी असल में एक भटका हुआ अमेरिकी है। पूछताछ के दौरान वो चुप रहता है, लेकिन तभी जेल में कुछ नए तालिबानी कैदी लाए जाते हैं। एक गार्ड जब उसकी हथकड़ी खोलता है, वो 82 साल की वाइन पीकर गार्ड के ऊपर थूक देता है और गिरा हुआ माचिस उठाकर उसे जला देता है। गार्ड की चीखें गूंजती हैं। वो चाबी लेकर बाकियों को भी आजाद करता है, क्योंकि यहां तालिबान के सारे बड़े आतंकी मौजूद हैं।